हेलो दोस्तों, आपने कैमरा, मोबाइल, वॉच, गैजेट्स इन सब की अनबॉक्सिंग तो काफ़ी बार देखी होगी। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ एक कार की अनबॉक्सिंग। हाँ जी, इसी तरह कंटेनर से अपने मैन्युफैक्चरिंग जगह से कारें ऐसे ही डिलीवर की जाती है। और ये जो कार उतर रही है ये है महिंद्रा XUV 300। इंडिया में इसे टाइगर नाम से भी जाना जाता है। ये देखिए, एकदम फ्रेश, अभी उतरी हुई कार, इसे कहा जाता है एकदम फ्रेश। थैंक यू फ्रेंड्स।